किसी लड़की के संतरे दबाने का सपना तो मैं अरसों पहले देखना छोड़ चुका, पर अब मुझे ऐसी नौकरी मिल गई है तो शायद वो सपना सच हो सकता है। मैं शायद किसी लड़की को पूरी तरह से खुश तो नहीं कर सकता, लेकिन संतरे, मुझे वो मिल गया जिसके लिए मुझे सीरियस होना होगा। मेरा गोल जो है संतरे।